Hi everyone, this is Radhika and welcome to Afterbooks. We have started the practice question series. This is the part 2 of structure of the atom. Part 1 I have already uploaded, jiska link aapko description box mein mil jayega. So let's start. Question number 11. In mein se kaun se orbit ka radius will be equal to the first Bohr's orbit of hydrogen atom? Radius hota kya hai? 0.53 into n square upon z. Ab is 0.53 value ko hi hum kya bolte hain? Bohr's radius. For hydrogen atom, मतलब अगर हमारे पास यहाँ पर n square और z की value, numerator और denominator is equal to 1 आ जाए, तो value किसके equal आ जाएगी 0.53 के? Considering option number 1, helium के लिए n की value given है 2, z की value क्या है? 2, तो n square upon z की value क्या हो जाएगी यहाँ पर? 4 upon 2. Which is not equal to 1. हमें तो ये 1 के equal चाहिए था ताकि यहाँ पे Bohr's radius के equal आ सके. Value. Considering option number 2. N की value 2. Z की value lithium के लिए क्या होगी? Lithium का atomic number कितना होता है? 3. तो यहाँ से क्या आ गया? N square upon Z. 4 upon 3. Which is again not equal to 1. Considering option number 3. N की value 3 है. Z की value क्या है? Again lithium के लिए 3. तो N square upon Z की जब value calculate करेंगे तो यहाँ से क्या आएगी? 9 upon 3. Which is again not equal to 1. Considering option number 4th. N की value given है 2. Z की value क्या है beryllium के लिए? Atomic number कितना होता है beryllium का? 4. तो N square upon Z की value यहाँ से क्या आई? 2 square upon 4. Which is 4 upon 4, which is equal to 1, means ये जो value है, ये हमारे पास 1 के equal आ गई, तो radius किसके equal आ गया? Bohr's radius के. So option number 4th is the correct answer. Question number 12, 2p orbital के लिए हमें radial nodes, angular nodes और total nodes calculate करनी है. Now radial nodes का क्या formula होता है? N minus L minus 1. Angular nodes is equal to L और total nodes यहां से क्या आ गई फिर? N minus L minus 1 plus L तो ये क्या बन गया? N minus 1. Question में हमें 2p orbital दिया है तो इससे N की value क्या हो गई? 2 और L की value क्या होती है? P के लिए 1, S के लिए 0, P के लिए 1, D के लिए 2 and so on. तो बस ये N और L की values को हमने यहां पर put कर देना है. तो radial nodes कितनी आ गई हमारे पास? 2 minus 1 minus 1 which is equal to 0. Angular nodes किसके equal आ गई? L के equal which is 1. और total nodes किसके equal आ गई? N minus 1 के equal, that is 2 minus 1 is equal to 1. तो radial nodes 0, angular nodes 1, total nodes 1 which is 0, 1, 1 option number 1. Question number 13. हमें most probable radius calculate करना है for finding the electron किस में? Helium में. Now Rn is equal to 53 into n square upon z. Picometer, most probable radius hydrogen के लिए कितना होता है? 53, क्योंकि उसके लिए n और z दोनों की values क्या होती हैं? 1. अभी हमें निकालना है most probable radius helium positive के लिए. तो सबसे ज़्यादा electron के find करने की probability होती है सबसे ज़्यादा closer to nucleus, और closest to nucleus के लिए n की value क्या होगी हमेशा? 1. और हीलियम के लिए z की वैल्यू क्या हो गई? 2. एटॉमिक नंबर 2 होता है हीलियम का. तो यहां से मोस्ट प्रोबेबल रेडियस क्या आ जाएगा? 53 into n की वैल्यू तो क्या है? 1 अपॉन z, z की वैल्यू है 2. तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा 26.5 व्हिच इज ऑप्शन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 14th. अगर अनसर्टेनिटी इन पोजीशन और अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम इक्वल हो जाएं तो हमें निकालना है कि अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी क्या होगी. नाउ अकॉर्डिंग टू हिजनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल डेल्टा एक्स इनटू डेल्टा पी इज ग्रेटर देन इक्वल टू एच अपॉन 4 पाई. बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या गिवन है कि अनसर्टेनिटी इन पोजीशन और अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम इक्वल है. अगर मैं यहां पे डेल्टा एक्स को भी डेल्टा पी लिख दूं तो बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि क्वेश्चन में ही हमें दिया है कि दोनों इक्वल है. तो यहां से क्या आ गया? डेल्टा पी स्क्वायर इज ग्रेटर देन इक्वल टू टेकिंग स्क्वायर रूट तो ये क्या आ जाएगा? डेल्टा पी इज ग्रेटर देन इक्वल टू अंडर रूट ऑफ h अपॉन 4 पाई. और यहां पे डेल्टा पी को हम क्या लिख सकते हैं? पी इज द मोमेंटम. मोमेंटम क्या होता है? मास इनटू वेलोसिटी. इसको m डेल्टा भी लिख सकते हैं व्हिच इज ग्रेटर देन इक्वल टू h अपॉन पाई
और 2 को अंडर रूट से हमने बाहर ले लिया। हमें निकालना क्या है, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी, तो बस निकाल लेंगे। अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी क्या हो जाएगी यहाँ से, 1/2m अंडर रूट h अपॉन पाई, विच इज ऑप्शन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 15, जब एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन एटम में n इज इक्वल टू 4 टू n इज इक्वल टू 1 स्टेट में मूव कर जाता है तो हमें निकालना है कि उसमें नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस कितनी होंगी। नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस का फॉर्मूला होता है समेशन डेल्टा n, वेयर डेल्टा n इज द डिफरेंस ऑफ द टू लेवल्स। तो यहाँ से डेल्टा n क्या हो गया, 4 माइनस 1, क्योंकि एक बार n की वैल्यू 4 गिवन है, एक बार n की वैल्यू 1 गिवन है, तो यहाँ से डेल्टा n हमारे पास आ गया 3। अब हमें क्या चाहिए, सबमिशन 3 के बाद 2, 2 के बाद 1, 1 के बाद 0, बस यहाँ तक। तो ये टोटल क्या आ गया, 3 प्लस 2 प्लस 1 इज इक्वल टू 6, दैट इज ऑप्शन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 16, जब एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन एटम में जंप कर जाता है n इज इक्वल टू 3 टू n इज इक्वल टू 2 तो हमें उसमें नंबर ऑफ फाइन लाइंस बतानी है। लास्ट क्वेश्चन में हमने स्पेक्ट्रल लाइंस कैलकुलेट की हैं, इस क्वेश्चन में वी हैव टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ फाइन लाइंस। तो फाइन लाइंस आर कैलकुलेटेड बाय n1 इनटू n2, मींस ये जो दो n की वैल्यूज हमें दी होती हैं बस इन्हें हमने मल्टीप्लाई कर देना है। तो n1 से 3 है, n2 से 2 है, तो ये क्या आ गया यहाँ से, 3 × 2, दैट इज इक्वल टू 6, विच इज ऑप्शन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 17, हमें बताना है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने एसोसिएट हो सकते हैं जब हमारे पास क्वांटम नंबर्स का ये सेट है। n की वैल्यू है 3, n की वैल्यू 3 होने का मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू 3। l की वैल्यू है 1, l की वैल्यू 1 किसके लिए होती है, l की वैल्यू इज 0 फॉर s, 1 फॉर p, तो मतलब ये कौन सा ऑर्बिटल हो गया, 3p ऑर्बिटल हो गया। और 3p ऑर्बिटल में आगे m की भी कोई वैल्यूज होंगी जो क्या होती हैं, प्लस l टू माइनस l इंक्लूडिंग 0, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, प्लस 1, 0 और माइनस 1, और m की वैल्यू क्या गिवन है हमें, माइनस 1। तो m की वैल्यू माइनस 1 में हम मैक्सिमम कितने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट कर सकते हैं। सी, एक ऑर्बिटल में सिर्फ 2 ही इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट हो सकते हैं ओपोजिट स्पिन के, इसीलिए ये जो क्वांटम नंबर है ये ओनली 2 इलेक्ट्रॉन्स तक ही एसोसिएटेड रहेगा जब तक हमने यहाँ पे s क्वांटम नंबर की वैल्यू स्पेसिफाई नहीं की। क्वेश्चन नंबर 18, इलेक्ट्रॉन का चार्ज और मास हमें गिवन है, पोटेंशियल डिफरेंस भी गिवन है, दैट इज वी, वी हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एच अपॉन लैमडा। नाउ अकॉर्डिंग टू डी ब्रॉगलीज रिलेशन लैमडा इज इक्वल टू एच अपॉन एम वी। अगर हमने इसी रिलेशन को इन टर्म्स ऑफ काइनेटिक एनर्जी लिखना है तो ये क्या आ जाएगा, लैमडा इज इक्वल टू एच अपॉन अंडर रूट 2m इनटू काइनेटिक एनर्जी। अगर मैं यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू पुट करूँ तो ये क्या हो जाएगा, लैमडा इज इक्वल टू एच अपॉन अंडर रूट 2m, और काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर, तो यहाँ से 2 से 2 कैंसिल, ये क्या बचा, एच अपॉन अंडर रूट एम स्क्वायर वी स्क्वायर, और एम स्क्वायर वी स्क्वायर का अंडर रूट करेंगे तो क्या आएगा, एच अपॉन एम वी विच इज इक्वल टू दिस। तो ये जो रिलेशन है ये हमारा इसी रिलेशन से डिराइव हुआ है। ऑल्सो अब यहाँ पे अगर हम काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू पुट करें तो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी, ई वी इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्वेश्चन में वी हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एच अपॉन लैमडा, तो बस यहाँ से एच अपॉन लैमडा की क्या वैल्यू आ जाएगी, लैम्डा को डिनोमिनेटर में ले जाएंगे और इस वैल्यू को न्यूमिरेटर में ले जाएंगे, तो एच अपॉन लैम्डा बिकम्स अंडर रूट ऑफ 2m इनटू ev, विच इज ऑप्शन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 19, हमें क्वांटम नंबर्स का सेट बताना है रुबीडियम के वेलेंस इलेक्ट्रॉन के लिए। रुबीडियम एक अल्कलाई मेटल है और ये कौन से पीरियड में लाई करता है, फिफ्थ पीरियड में, तो इसकी आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन क्या हो गई, 5s1। यहाँ से क्लियरली n की वैल्यू क्या है, 5, l की वैल्यू s के लिए क्या होती है, 0, और m की वैल्यू भी क्या होती है s ऑर्बिटल के लिए, 0, और s की वैल्यू प्लस हाफ या माइनस हाफ हो सकती है। तो ये हमारे पास आ गया सेट ऑफ क्वांटम नंबर्स, दैट इज 5, 0, 0 एंड हाफ। क्वेश्चन नंबर 20, अटोमिक मासेस की वैल्यूज गिवन है हमें हीलियम और नियन के लिए। अगर जो वैल्यू है डी ब्रॉगली वेवलेंथ की हीलियम गैस के लिए, दैट इज m टाइम्स दैट ऑफ डी ब्रॉगली वेवलेंथ फॉर नियन गैस, तो m की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है
लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन अंडर रूट टू एम इन टू काइनेटिक एनर्जी एंड काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू 3/2 kT. 3/2 k तो यहाँ पे कॉन्स्टेंट है, तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ से क्या आ गई, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर. इस रिलेशन में भी प्लैंक्स कॉन्स्टेंट भी कॉन्स्टेंट है, अंडर रूट टू की वैल्यू भी कॉन्स्टेंट है. तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, दैट लैम्डा इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू अंडर रूट ऑफ मास के भी, और काइनेटिक एनर्जी की जगह जब हमने ये सारा रिलेशन पुट किया तो ये तो कॉन्स्टेंट थी वैल्यू, बचा क्या टी. नाउ टेम्परेचर हीलियम के लिए कितना दिया, -73°C विच इज इक्वल टू 200 Kelvin, और नियन के लिए टेम्परेचर दिया 727°C विच इज इक्वल टू 1000 Kelvin. 273 ऐड करना है हमने. नाउ वेवलेंथ ऑफ हीलियम अपॉन वेवलेंथ ऑफ नियन की क्या रेशो आ जाएगी, क्योंकि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो नियन की वैल्यूज अब न्यूमिरेटर में आएंगी, हीलियम की वैल्यूज अब डिनोमिनेटर में आएंगी. नियन की वैल्यूज क्या है, m into t करना है. m की वैल्यू क्या गिवन है, 20, और टेम्परेचर कितना कैलकुलेट किया नियॉन के लिए, 1000 डिवाइडेड बाय अंडर रूट ऑफ हीलियम का मास कितना है गिवन, 4 into हीलियम के लिए टेम्परेचर क्या है 200. तो यहां से ये क्या आ जाएगा, अंडर रूट ऑफ 25 विच इज इक्वल टू 5, दैट इज ऑप्शन नंबर 2. क्योंकि यहां से हमें कैलकुलेट किसकी करनी थी, वैल्यू m की, और m था क्या यहां पर, वेवलेंथ की रेशो थी किसकी किसकी, हीलियम गैस अपॉन नियॉन गैस की, और वो क्या आ गई हमारे पास 5. सो दिस इज इट फॉर दिस वीडियो. थैंक्स फॉर वॉचिंग.